अपनी स्क्रीन पे आएगा डायरेक्ट। मीत बटुक आखिरी 6 गेंदें लेकर 2 ओवर में 5 रन दिए हैं और 3 बहुमूल्य सफलता। बड़ासुर का प्रयास, सत्यम शिवम सुंदरम प्रॉपर दिखे नहीं। 12 गेंदों में 12 रन के ऊपर खेल रहे, रन बॉल इनका जो काम है वो काम दिखा नहीं अभी तक। 5 गेंदें हैं, 3 मारेंगे तो 70-72 के ऊपर चली जाएगी, तो भी लड़ सकते हैं। क्लीन बोल्ड, चौथी सफलता। यू मिस, आई विल डेफिनेटली हिट, फर्नीचर डिस्ट्रॉय, नजर हाथी दुर्घटना घटी। बटुक ऑन फायर। केविन, ऑस्ट्रेलिया से मंगवाए केविन पीटरसन, क्योंकि इंग्लैंड को छोड़ के चले गए हैं केविन पीटरसन। बारी किनारा, देखिए एक 5 विकेट हॉल 5 फॉर निकाला है। ये भी आप 77 स्पोर्ट्स सलमान फुलत की इंस्टाग्राम पेज के ऊपर आपको देखने को मिल जाएगा। और एक चीज आपने शायद नोटिस नहीं की होगी जो मैंने नोटिस की है, एक चीज आपने नोटिस नहीं की, पिछली गेंद जो शिवम को आउट किया ना, पहले रिवर्स के फील्डर को बॉकलैंड के ऊपर खड़ा किया था, उसको अंदर बुलाया और मीत बटुक से बात की मयूर भाई ने कि उसको रिवर्स खेलने दो, और बटुक ने निशाना साधा सीधी विकेटों के ऊपर कि वो अब अगली गेंद रिवर्स ही खेलने जाएगा, और इसकी वजह से सीधा विकेटों के ऊपर जाकर लगी गेंद। तो ये एक दोनों का तालमेल है, गेंदबाज और कप्तान का, विकेट कीपर का, कि ये ताकत होती है कि मेरा कप्तान मुझसे क्या चाहता है। ये बट्टू के पास काबिलियत है और कप्तान ने अपनी कप्तानी तो दिखाई, सोच बनाई कि रिवर्स खेलेगा, अंदर लूंगा तो, और इसी अंदाज में बॉल फेंकी गई बट्टू की ओर से। हैट्रिक के ऊपर है, अच्छी गेंद, बहुत अच्छी गेंद, बैकफुट पे धकेला बल्लेबाज को। 2 गेंदें बाकी, अगर ये 2 गेंदों में 3 रन नहीं आए ना तो टूर्नामेंट का बेस्ट बॉलिंग एनालिसिस माना जाएगा, विकेट के हिसाब से नहीं, रन के हिसाब से। कम खर्चीले 5 ही रन दिए हैं, मिलन ने 8 दिए थे। और एक अच्छी गेंद, और एक अच्छी गेंद, इस ओवर में कोई रन नहीं, 2 सफलता मिली है। मैन ओवर डबल विकेट के साथ हो सकता है, या ऑल आउट करेंगे तो 3 विकेट भी मिल सकता है। आखिरी गेंद है, 54 बने हैं, आखिरी गेंद, आखिरी जोड़ी मैदान के ऊपर। व्हाट अ बॉलिंग परफॉर्मेंस, तीसरे ओवर की आखिरी गेंद उनके स्पेल की, बहुत अच्छा स्पेल, टूर्नामेंट के सबसे बेस्ट इकोनॉमी वाला स्कोर स्पेल फेंका है। 3 ओवर में 5 रन देकर 5 फॉर निकाला है। ये मीत बटुक है, तालियां होनी चाहिए डगआउट से भी, सभी डगआउट से। व्हाट